बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेखपुर देसी किचन व्लॉग में आप सबका वेलकम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो है हाजमे वाली पक्की, जो कि बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स है और बहुत ही सस्ते में हम बनाएंगे। माह रमज़ान तो गुजर चुका है, लेकिन माह रमज़ान के जाने के साथ साथ जो हमारा मैदा है बहुत ज़्यादा अपसेट हो चुका है, तो इसके लिए मैंने सोचा कि आप सबके साथ हाजमे वाली पक्की की रेसिपी शेयर कर दूँ। तो करते हैं रेसिपी को शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मैं आपको यहाँ पे एक और बात बता दूँ, ये खट्टे डिकार, बदहज़मी, पेट के दर्द के लिए, कै के लिए और ये बहुत सारी चीज़ों के लिए इस्तेमाल होती है। तो आपने इसके इंग्रेडिएंट्स को लाजमी देखना है। तो अब हमने यहाँ पे सबसे पहले एक खुला बर्तन लेना है और उसमें हमने 200 के सौंफ शामिल कर दिए। यहाँ पे हम मैं आपको रुपीज़ में बताऊंगी। 200 के हमने यहाँ पे सौंफ लिए थे, वो हमने इसमें शामिल कर दिए। उसके बाद हमने यहाँ पे 30 रुपए के पुदीना लिया था और 30 रुपए के हमने यहाँ पे गुलाब की पत्तियां ली थी। और उसके बाद हमने यहाँ पे 30 रुपए की ही काली मिर्चें ली थी। और काली मिर्चें शामिल करने के बाद फिर हमने इसमें नशादर शामिल कर देना है, जो हमने यहाँ पे 20 रुपए का लिया था। और नशादर शामिल करने के बाद फिर जो हमने इसमें चीज़ शामिल करनी है वो है सना मक्की के पत्ते। यहाँ पे हमने 40 रुपए के सना मक्की के पत्ते लिए थे, वो हमने इसमें शामिल कर दिए। और कोशिश क्या करें, इन चीज़ों को जब भी मार्केट से लिए करें, फ्रेश जगह से लिए करें। और अच्छी जगह से लेने के बाद हमने इसको अच्छी तरह से साफ़ करना है। फिर हमने इसको एक खुले बर्तन में शामिल कर देना है। अच्छा, सना मक्की के पत्ते शामिल करने के बाद फिर जो हमने इसमें चीज़ ऐड करनी है वो है फल दराज। यहाँ पे हमने फल दराज 30 रुपए का लिया था, वो हमने इसमें शामिल कर दिया। और उसको शामिल करने के बाद जो हमने इसमें चीज़ शामिल करनी है वो है अजवाइन। यहाँ पे हमने 6 से 7 चम्मच इसमें अजवाइन के शामिल कर दिए हैं। और अजवाइन शामिल करने के बाद फिर हमने इसको हाथ की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद हमने इसको कम से कम भी 3 से 4 दिन धूप लगवानी है। और जब इसको 3 से 4 दिन धूप लग जाएगी और फिर उसके बाद हमने इसको मिक्सी में डालना है और ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पे हमने मसाले वाली मिक्सी ली है जिसमें हम मसाला ग्राइंड करते हैं। और ये हमने उसमें शामिल कर दिया जो हमने सामान बनाया था पक्की का। और शामिल करने के बाद हमने इसको कर लेना है ग्राइंड और बिल्कुल अच्छी तरह से हमने इसका पाउडर बना लेना है। जिस तरह पाउडर होता है उसी तरह से हमने इसका पाउडर बना लेना है। और फिर उसके बाद हमने इसको छन्नी की मदद से छान लेना। और बाकी जो मवाद बचेगा वो हमने दोबारा मसाले में शामिल कर देना और इसी तरह से हमने इसको बार बार ग्राइंड कर लेना है। और जब माशाल्लाह से हमारी सारी पक्की अच्छी तरह से बन के रेडी हो जाएगी तो फिर उसके बाद हमने उसमें नमक शामिल कर देना है। और नमक भी हमने काला नमक लिया है, हस्बे ज़रूरत हम इसमें काला नमक शामिल कर देंगे। उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हमने इसको एक शीशे के बाउल में डाल के स्टोर कर लेना है। और कम से कम भी जितना मैंने आपको इसकी मिकदार बताई है तो ये हमें 6 महीने काफ़ी हो जाती है, आराम से हम इसको इस्तेमाल कर लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और इंशाल्लाह कल मिलेंगे एक नए व्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।